नमस्कार, जय जगन्नाथ। वेलकम करुच्ची मोर डॉक्टर हेल्दी बेबी प्रेग्नेंसी टिप्स चैनल को। आज आम मैंने डिस्कसन करवा गर्भावस्था समय बहुत माँ मान ठंडा काश लगी रुहे। ठंडा काशटा कौन हुए, तार उपचार कौन नहीं पारे, जब हो शिशुर कौन कौन असुविधा आसीपे, किसी मेडिसिन खाईपारे कि ना, मेडिसिन खाइले कौन से सब असुविधा हम घरोई उपचार कौन करेंगे जो आपको आराम मिल पार, सब विषय डिटेल्स जाना। भिडियोटी स्टार्ट करने आगु जब सर्वप्रथम मो भिडियो देखुंत मो चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे थिबा बेल घंटी के दबाइदेवे जो मुझे जिते भी इनफॉर्मेटिव वीडियो आने प्रेगनेंसी रिलेटेड सर्वप्रथम आपण मैंने देखिए। गर्भावस्था कौन हुए, मार बहुत सारा इम्यूनिटी कमी जाए से सडनली सब जिन अफेक्ट करें, किसी ठंडा खाईदे ठंडा हो किसी मनीष जदि किसी इनफेक्शन कंटाक्ट आसी इमिडिएटली से इनफेक्शनटा अफेक्ट कर जाए, जेहेतु गर्भावस्था समय आपंकर इम्यूनिटीटा बहुत लेस थाए से आपन को ठंडा काश एवं जेहेतु अक्टोबर नवेम्बर सीजन चली तो आपको ठंडा काश सडनली हो चांसेस थाए। तो आपन कौन करेंगे, बहुत सारा मुंड बिंधा हुए एनर्जी बहुत कम आए, काम करने बिल्कुल भी इच्छा लगे से विषय काम करने बिल्कुल भी इच्छा लगे किंतु डिपेंड कर कौ गर्भावस्थार कौ समय ठंडा काश होती। जदि गर्भावस्थार प्रथम 3 मास भितर होता आबर्षण रिस्क रोचे आपको, जदि शेष 3 मास रोचे मोस्ट कमन। घरोई टिप्स कौन करेंगे, जनरली आप मेडिसिन अवॉइड करवा दरकार, कारण मेडिसिन आपको बैड इफेक्ट पकेब। जदि घरोई उपचार मुझे कहि से फॉलो कलापर भी कमुनी आप लिभोसेट्रिजिन 5 mg टैबलेट आप मिनिमम 7 दिन खाईपर दिन को गोटे थर खाली पेटर संध्या बेले से आपको आराम मिले। जदि न कमुचे आप डॉक्टर सहित कंसल्ट करेंगे। कि घरोई उपचार भितर आप स्टीम इनहेलेसन नहीं पारे, गरम पानी उषुम करके ढाक पकईकि आपंकर गोटे सिनारेस्ट भाप कैप आसे ग्रीन कलर नीलगिरी ऑयल भी मिलूँ से पकईकि गोटे मोटा वाला कपड़ा कभर करके आपन से बांफड़ा देवे नाक पाटी भर को धीरे धीरे ने से आपको आराम मिले। जदि पानी गरम करके नहीं पारना मार्केट में स्टीमर भी अवेलेबल होती भी नहीं पारे। जदि आप नाक यहाँ आपको नाक बंद हवा जोटा समस्या थाए काश हवा मुंड बिंधा हवा छाती जाम लगे ये रिलैक्स हम। जदि आप नाक बंद हो जाए नाजो क्लियर नाजाल ड्रप जोटा आसटा यूज करेंगे से आपको आराम मिले, तार किसी साइड इफेक्ट भी ना। आ गोटे घरोई उपचार यहाँ बहुत इफेक्टिव। आप घी ने देसी घी जोटा गाई घी मिले, गाई घी 10 भाग जब नौकरी गोटे भाग कर्पूर ने से आपको बेक आ छाती एमती मालिश करार अच्छी राति शोवा समय से देखिए सका उठला बेलू आपको जो चेस्ट कंजेशन लगुच बेकर जो दरज लगे से निश्चित भाव में कमिज। आउ रेस्ट ने मिनिमम सफिसीयंट जिते रेस्ट ने से जल्दी आप ठीक है। जब मुंड बहुत पिंधा हो टाइगर बाम लगे पारे, हलदी मिशा क्षीर पी पारे। आउ जदि आपको ठंडा काश लगी रोचे सब उषुम पानी पीवाई चेष्टा करेंगे, नख उषुम पानी ठंडा पानीटा अवॉइड करेंगे। खट्टा किंबा आपण ठंडा वाला जिनस अवॉइड करेंगे। आउ गरम पानी उषुम करके लुण पकईकि आप गर्गलिंग करेंगे दिन को 3-4 थर से भी आपको आराम मिले। आप नॉर्मल मेडिसिन जब ज्वर आसुच्छी पारासीटामोल खाईपारे, अदरवाइज लिभोसेट्रिजिन खाइबे। एंटीबायोटिक आपको दे हम एजिथ्रोमाइसिन ऑगुमेंटिन, बट आप डॉक्टर जी अच्छा बिना कंसल्टेशन रे बिल्कुल भी देवेनि, निश्चित भाव में कंसल्ट करके ही आप ने मन इच्छा मेडिसिन खाइबेनि। आउ स्टेपसिल्स आपंकर जो आसे चॉकलेट टाइप चुचुमिकी खाइबे स्टेपसिल्र से भी आप खाईपारे गर्भावस्था समय तार किसी भी साइड इफेक्ट ना। आप केतबेले आप डॉक्टर को इनफॉर्म करेंगे जदि आप 3 ରୁ 4 दिन होगला भी सिम्पटम्स बिल्कुल कमुनी 24 आवर भितर आपंकर ज्वर बिल्कुल भी खसुनी, मुंड कंटिन्यूअसली बिंधा हो वीकनेस लगुच चेस्ट पेन हो निश्वास नबार असुविधा लगुच से केस आप जी कंसल्ट डॉक्टर अच्छा सहित तुरंत कंसल्ट करेंगे। ये आपको से आपंकर ट्रिटमेंट करेंगे चेकअप करके। थैंक यू सो मच। जदि मो वीडियो इनफॉर्मेटिव अच्छी ताले लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करेंगे और जिते मात्रा हम वीडियो शेयर करेंगे। थैंक यू।